प्रेम से बोलिए मंगलमय भगवान की जय हो। जय जय भागवत भगवान की जय। सुख संकादिक ऋषिगण की जय। सदा भवानी दाहिने सन्मुख खड़े गणेश, पांच देव मिली रक्षा करही ब्रह्मा विष्णु महेश। अब मैं आप लोगों को सुख सागर ग्रंथ का 10वें स्कंध का इस 21वां अध्याय का वेणु गीत सुनाने जा रही हूँ जो कि बहुत सुंदर हिंदी में है। ध्यानपूर्वक सुनिएगा, बहुत अच्छा है। श्री सुखदेव जी बोले, हे परीक्षित, उस सुहावनी मन भावनी शरद ऋतु में जब भगवान श्री कृष्ण नटनागर जगत उजागर अपनी वेण बजाने लगते और मधुर स्वर में उस पर गीत गाने लगते, तब प्राणियों की तो बात ही क्या, जड़ भी मुग्ध हो जाते। वह त्रिलोक मोहिनी बंसी देवता मनुष्य पशु पक्षी जड़ चेतन आदि सभी को अपने बस में किए रहती थी। सबके मन उसी के साथ चलते थे। बंसी की ध्वनि भगवान कृष्णचंद्र के प्रति प्रेम तथा उनसे मिलने की आकांक्षा को जागृत करती थी। सभी गोपियाँ एकांत में बैठ जाती और उनकी लीलाओं तथा उनकी बांसुरी के गुणों का परस्पर वर्णन करने लगती। जब वे बंसी का स्मरण करती तब उसी के साथ भगवान श्री कृष्ण का उन्हें स्मरण हो जाता। उनकी मधुर मुस्कान, उनके संकेत, सुंदर चितवन आदि का स्मरण करने लगती। उनका मन चितचोर मनमोहन में ही लगा रहता। वे अपने स्थूल शरीर की सुध बुध भूलकर मन द्वारा उनका आलिंगन करने लगती। उनका मन श्री कृष्णमय हो जाता। वे मन ही मन उनका चिंतन करने लगती। वे कि श्री कृष्ण नटनागर वृंदावन में प्रवेश कर रहे हैं। उनके शरीर पर मोर पंखों का मुकुट है, कानों में कुंडल तथा उनमें कनेर के पीले पीले पुष्प लग रहे हैं। रेशमी पीताम्बर शरीर पर शोभायमान है, कंठ में वनमाला शोभा पा रहे हैं। उनके अमृतमय अधर बंसी के छिद्र पर रखे हैं। उनके पीछे पीछे ग्वाल बाल उनका कीर्तन करते हुए चल रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण के चरणों से इस ब्रज की भूमि पवित्र हो रही है। हे परीक्षित, मनस्वी गोपियाँ इसी भांति उनमें तन्मन्य होकर निस्वासर उनका चिंतन करती। यह बंसी की ध्वनि समस्त जड़ चेतन का मन चुरा लेती है। गोपियाँ उसे सौत्यादाह करके इस प्रकार गाने लगी। रहत गिरधर मुखन लागी, मुरली कौन तपते कियो, मुरली कवन तपते कियो। रहत गिरधर मुख लागी, अधरन को रस पियो, मुरली कौन तपते कियो। नंद नंदन पाणी परसत तो ही में तन मन दियो, सुर श्री गोपाल बस भय जगत में जस लियो, मुरली कौन तपते कियो। हे परीक्षित, इस प्रकार बातचीत करते करते कृष्णमय हो जाती और अपने आत्मा राम कृष्ण को पाकर उनका आलिंगन करने लगती। गोपियाँ परस्पर इस प्रकार बातचीत करने लगी। अरे भटू, उस सवती बंसी की मैं क्या बड़ाई करूं। जब हरि मुरली अधरन धरत, थिर चर चर थिर पवन थकित रह जमुना जल न बहत। जब हरि मुरली अधर धरत, लखमो खग मोहे मृग जूथ भुलाही, निरखि मदन छवि छरत, पशु मोहे सुरभि विथकित, तृण दंत निटे की रहत। सुख संकादिक सकल मुनि मोहे, ध्यान न तनिक गहत। जबरी हरि मुरली अधर न धरत, सूरदास भाग है तिनके, जो या सुख ही लहत। जब हरि मुरली अधर धरत, जब हरि मुरली अधर धरत। दूसरी गोपी बोली, हे बहन, हमें आँखों से केवल यही सुख है कि हम अपने प्यारे मनमोहन के दर्शन
उन आँखों से करती हैं, और अधिक तो हमें पता नहीं कि इन आँखों से और क्या लाभ है। केवल हम तो यही लाभ समझते हैं कि हमारे श्याम सुंदर और बलराम अपने गोप ग्वालों के साथ वन से गौवें चराकर आ रहे हों, या उन्हें चराने जा रहे हों। उनके मधुर अधरों पर बंसी धरी हो, प्रेम भरी मधुर तिरछी चितवन से वे हमारी ओर देख रहे हों। उस समय हमारी वे आंखें उनके उस रूप माधुरी का पान करती रहे। केवल यही नेत्रों का हमें लाभ है। अब हमारे प्रीतम कृष्ण कन्हैया और बलराम पीताम्बर तथा नीलांबर पहनकर आम, कनेर, मोगरा, बेला आदि के पुष्प अपने केशों में गुथे हुए हों, मोर पंख का माथे पर मुकुट लगा हो, बालों के मध्य में बैठे हों और मुरली पर मधुर संगीत छेड़ रखा हो, तब की छवि निहारने का लाभ हमें इन अखियों से ही प्राप्त होता है। तीसरी बोली, अरे सखी, और तो और उस मुरली ने श्याम को ऐसा बस में कर रखा है जैसे कोई स्त्री अपने पति को बस में कर लेती है। वह जिस प्रकार चाहती है उसी प्रकार हमारे मनमोहन प्यारे को नचाती है। चौथी बोली, अरे वीर, मुरली तो गोपाल ही भावत, मुरली तो गोपाल ही भावत, सुनरी सखी यद्यपि नंदलाल ही नाना भांति नचावती, राखती एक पाए ठाढ़ो करियती अधिकार जमावती, मुरली तो गोपाल ही भावत, कोमल तन आज्ञा करवावत, कटी टेढ़ी है आवती, अति अधीन सुजान कनौड़े, गिरधर नाय नमावती, आपन पौढ़ी अधर सैया पर, आपन पौढ़ी अधर सैया पर, कर पल्लव पलुरावती, मुकुटि कुटिल नयन नासिपुट, हम पर कोप करावती, सुर प्रसन्न जानिए को छिन घर ते शीस डुलावती, मुरली तो गोपाल ही भावत, मुरली तो गोपाल ही भावत। अरे भटू, यह बांसुरी अति ढीठ हो गई है। न जाने इसने पूर्व जन्म में कौन सा तप किया है जो नित्य नंद नंदन श्याम सुंदर के अधरामृत का पान करती रहती है। हमें तो कभी ऐसा सौभाग्य प्राप्त तो नहीं होता है। इस सवती ने हमारी वस्तु पर इतना अधिकार जमा लिया है। हम उत्तम कुल में उत्पन्न हुई हैं, वह बन के तुच्छ बांस कुल में उत्पन्न हुई है। हम अति सुंदर शरीर वाली हैं, उसके शरीर में 8 गांठ भरी है, तिस पर भी उसमें अनेक छिद्र हैं, फिर भी न जाने क्यों श्याम सुंदर को भाती है। अरे भटू, उस बंसी को तो जाने दो, यह वृंदावन धाम भी अति सौभाग्यशाली है, बैकुंठ धाम से भी अति उत्तम है। यहाँ नंद नंदन विराजते हैं, उनके चरण पड़ने से सारी ब्रज रज पवित्र हो गई है। अरे सखी, जब श्याम सुंदर अपने अधरों पर बंशी रखकर मीठे स्वर से तान छेड़ते हैं, तब मोर भी श्याम घन की गर्जन समझकर आनंद से नाच उठते हैं। पशु पक्षी चुपचाप खड़े होकर सुनने लगते हैं। ये हिरनियाँ चरना बंद करके मनमोहन के निकट आकर अपने बड़े बड़े नेत्रों से उनकी मनमोहनी मूर्ति को निहार कर बड़े बड़े नेत्रों का लाभ उठाती हैं। हम वृंदावन की गोपी होते हुए भी वृंदावन बिहारी पर निछावर नहीं होती। हमारे घर के पिता पति आदि कुहने भी लगते हैं। वे कितने मूर्ख हैं, उन्हें श्याम सुंदर के स्वरूप का ज्ञान नहीं है। अरे सखी, उन घनश्याम के रूप सौंदर्य पर तो स्वर्ग की देवियां निछावर होती हैं। वे उनकी बांसुरी ध्वनि सुनकर नित्य विमानों में चढ़ चढ़कर आकाश में आती हैं। उनकी बेड़ियों में गुथे हुए पुष्प नित्य भगवान कृष्ण के चरणों में गिरते हैं। वे अपने अपने विमानों पर उनकी बंसी की मधुर तान सुनकर शुद्ध बुद्ध खो बैठती हैं। उनके हृदय में भी प्यारे श्याम सुंदर से मिलने की आकांक्षा सदा रहती है। उनकी साड़ियाँ खिसक खिसक कर पृथ्वी पर गिर जाती हैं। अरे भटू, तुम उन देवियों की बात जाने दो। कृष्ण प्यारे की बांसुरी की मधुर तान सुनकर के गौवें भी चरना छोड़ देती हैं, बछड़े दूध पीना छोड़ देते हैं,
उनके गले का घुट वहीं रुक जाता है। वे तन्मन्य होकर अपने सब सुध बुध भूल जाते हैं। इन बछड़ों की बात जाने दो। ब्रज के पक्षी भी उड़ना भूलकर शांत भाव से वृक्षों की डालों पर बैठ जाते हैं और बांसुरी की मधुर तान सुनते रहते हैं। प्यारे श्याम सुंदर की रूप माधुरी को एक टक निहारते रहते हैं। अरे भटू, इन देवता पशु पक्षी को जाने दो, वे तो प्राणधारी हैं। उस जमुना नदी के जल को ही देख लो, वह तो जड़ है। वह भी बांसुरी की तान सुनकर अपना प्रवाह बंद करके रुक जाती हैं। इन बादलों को देख लो, वे श्याम घन अपने घनश्याम की मधुर तान सुनकर उन पर ऐसे मुग्ध हैं कि वे सदा उन पर अपनी परछाई करते रहते हैं और प्रशंसा से उन पर नन्ही नन्ही फुहारे छोड़ते हैं। अरे भटू, हमसे तो वे वन की भिलनियाँ ही श्रेष्ठ हैं, जो नित्य वन में उनके दर्शन करती रहती हैं। उनके हृदय में भी प्रेम की व्यथा उत्पन्न हो गई है। वे क्या उपाय करती हैं, उसे मैं सुनाती हूँ। जिस कुमकुम को हमारे प्यारे मोहन की प्रेयसी अपने वक्ष स्थल पर लगाती हैं, वह केसर ब्रजमोहन के चरणों में लग जाती है। वही केसर ब्रजमोहन के चरणों से छूटकर वन की घास पर लग जाती है। उस केसर को वे भिलनियाँ घास से छुड़ा कर अपने स्तनों तथा मुखों पर लगाती हैं। वे सौभाग्यवती भिलनियाँ इस प्रकार अपने तन की ज्वाला को शांत कर लेती है। अरे सखियों, गोवर्धन गिरिराज की उपाधि प्राप्त कर चुका है, क्योंकि इस पर श्याम सुंदर तथा बलराम के चरण पड़ते हैं। यह अपने हरे भरे वृक्षों से उन्हें फल फूल गुलाब आदि प्रदान करके उनकी पूजा करता है। जब श्याम सुंदर की जादू भरी बांसुरी सुनते हैं, तब जलचर थलचर नवचर सभी मोहित हो जाते हैं। प्रेम से बोलिए मंगलमय भगवान की जय हो। जय जय बाल गोपाल की जय हो। आरती बाल कृष्ण की कीजिए, आरती बाल कृष्ण की कीजिए, अपना जन्म सफल कर लीजिए। आरती गोपी कृष्ण की कीजिए, आरती बाल कृष्ण की कीजिए, अपना जन्म सफल कर लीजिए। आरती बाल गोपाल की कीजिए, अपने जन्म सफल कर लीजिए। श्री यशोदा के पैर में दुलारे, श्री यशोदा के पैर में हरे बाबा के अखियन के तारे, गोपिन के प्राणों से प्यारे, गोपिन के प्राणों से तीन पर प्राण नछावर कीजिए। आरती बाल कृष्ण की कीजिए, अपनो जन्म सफल कर लीजिए। बलदाऊ के छोटे भैया, बलदाऊ के छोटे भैया, कनुआ कही बोलत, अपर मुदित मन लेत बलैया, पर मुदित मन लेत बल, अयह छवि नैनन में भर लीजिए। आरती बाल कृष्ण की कीजिए, अपने सफल कर लीजिए। तो तरी बोलन मधुर सुहावे, साकन मादक पावे, सोई सुकृत जो इनको सोई सुकृत जो इनको धावे, इन पर सर्वस अर्पण कीजिए, पर प्राण नछावर कीजिए। आरती बाल कृष्ण की कीजिए, अपनो जन्म सफल। श्री राधा बर कुंवर कन्हैया, ब्रिज जन को नवनीत खवैया, देखते ही मन ले
चतुरैया, यह छवि नैनन में भर लीजिए। इन पर सर्वस अर्पण कीजिए, इन पर प्राण न्यौछावर की, इनको अपनों कर लिब लीजिए, इनको नैनन में भर लीजिए। प्रेम से बोलिए बाल गोपाल की जय हो, जय जय मंगलमय भगवान की जय हो। गोकुला मथुरा वृंदावन धाम की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय हो। श्री कृष्ण गोविंद हरि मुरारी, नाथ नारायण वासुदेव। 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 प्रेम से बोलिए सुख संकाति की जय हो, जय जय मंगलमय भगवान की जय हो।